नमस्कार दोस्तों। हर दिन कविता के सीरीज़ में मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ बहुत ही उम्दा कविता, टूटी हुई बिखरी हुई। शमशेर बहादुर सिंह की कविता है और प्रयोगवादी कवि हैं, तो एकदम अलग तरह की कविता लगेगी आपको ये। अगर आप ध्यान दे के कविता में नहीं जुड़ेंगे तो मेरा ख्याल है कि आपको आधी से ज़्यादा कविता तो समझ में ही नहीं आएगी। तो ज़रूरी है कि आप कंसंट्रेट होके अपना ध्यान केंद्रित करके कविता को सुने। अगर एक बार आप इसके रस में डूब गए तो शायद आप हफ्तों तक बेहोश रहें। चलिए शुरू करते हैं। टूटी हुई बिखरी हुई। टूटी हुई बिखरी हुई चाय की दली हुई पाँव के नीचे पत्तियाँ। टूटी हुई बिखरी हुई चाय की दली हुई पाँव के नीचे पत्तियाँ मेरी कविता। बाल झड़े हुए मैल से रूखे गिरे हुए गर्दन से फिर भी चिपके कुछ ऐसे मेरी खाल मुझसे अलग सी मिट्टी में मिली सी। बाल झड़े हुए मैल से रूखे गिरे हुए गर्दन से फिर भी चिपके कुछ ऐसी मेरी खाल मुझसे अलग सी मिट्टी में मिली सी। दोपहर बाद की धूप छाह में खड़ी इंतजार की ठेले गाड़ियाँ जैसी मेरी पसलियाँ। दोपहर बाद की धूप छाह में खड़ी इंतजार की ठेले गाड़ियाँ जैसी मेरे पसलियाँ खाली बोरे सूजों से रफू किए जा रहे हैं। खाली बोरे सूजों से रफू किए जा रहे हैं जो मेरी आँखों का सूनापन है। दोपहर बाद की धूप छाह में खड़ी इंतजार की ठेले गाड़ियाँ जैसे मेरी पसलियाँ खाली बोरे सूजों से रफू किए जा रहे हैं जो मेरी आँखों का सूनापन है। ठंड भी एक मुस्कुराहट लिए हुए है जो कि मेरी दोस्त है। कबूतरों ने एक गजल गुनगुनाई, मैं समझ ना सका रदीफ काफिये क्या थे। कबूतरों ने एक गजल गुनगुनाई, मैं समझ ना सका रदीफ काफिये क्या थे। इतना खफीफ, इतना हल्का, इतना मीठा उनका दर्द था। आसमान में गंगा की रेत आईने की तरह हिल रही है। आसमान में गंगा की रेत आईने की तरह हिल रही है। मैं उसी कीचड़ की तरह, मैं उसी में कीचड़ की तरह सो रहा हूँ और चमक रहा हूँ कहीं ना जाने कहाँ। आसमान में गंगा की रेत आईने की तरह हिल रही है। मैं उसी में कीचड़ की तरह सो रहा हूँ और चमक रहा हूँ कहीं न जाने कहाँ। मेरी बांसुरी है एक नाव की पतवार जिसके स्वर गीले हो गए हैं। मेरी बांसुरी है एक नाव की पतवार जिसके स्वर गीले हो गए हैं। छप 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 मेरा हृदय कर रहा है छप छप छप। वह पैदा हुआ है जो मेरी मृत्यु को संवारने वाला है। वह पैदा हुआ है जो मेरी मृत्यु को संवारने वाला है। वह दुकान मैंने खोली है जहाँ पॉइजन का लेबल लिए हुए दवाइयाँ हंसती हैं। वह दुकान मैंने खोली है जहाँ पॉइजन का लेबल लिए हुए दवाइयाँ हंसती हैं। उनके इंजेक्शन की चिकोटियों में बड़ा प्रेम है। वह मुझ पर हंस रही है, वह मुझ पर हंस रही है जो मेरे होठों पर एक तलुए के बल खड़ी है। वह मुझ पर हंस रही है जो मेरे होठों पर एक तलुए के बल खड़ी है, मगर उसके बाल मेरी पीठ के नीचे दबे हुए हैं। वह मुझ पर हंस रही है जो मेरे होठों पर एक तलुए के बल खड़ी है, मगर उसके बाल मेरी पीठ के नीचे दबे हुए हैं और मेरी पीठ को समय के बारीक तारों की तरह खुरच रहे हैं। उसके एक चुंबन की स्पष्ट परछाई मुहर बनकर उसके तलुओं के ठप्पे से मेरे मुंह को कुचल चुकी है। उसके चुंबन की एक स्पष्ट परछाई मुहर बनकर उसके तलुओं के ठप्पे से मेरे मुंह को कुचल चुकी है। उसका सीना मुझको पीस कर बराबर कर चुका है। मुझको प्यास के पहाड़ों पर लिटा दो, मुझको प्यास के पहाड़ों पर लिटा दो जहां मैं एक झरने की तरह तड़प रहा हूं।
मुझको प्यास के पहाड़ों पर लिटा दो जहां मैं एक झरने की तरह तड़प रहा हूँ। मुझको सूरज की किरणों में जलने दो ताकि उसकी आँच और लपट में तुम फव्वारे की तरह नाचो। मुझको प्यास के पहाड़ों पर लिटा दो जहां मैं एक झरने की तरह तड़प रहा हूँ। मुझको सूरज की किरणों में जलने दो ताकि उसकी आँच और लपट में तुम फव्वारे की तरह नाचो। मुझको जंगली फूलों की तरह ओस से टपकने दो। मुझको जंगली फूलों की तरह ओस से टपकने दो ताकि उसकी दबी हुई खुशबू से अपने पलकों की उनिंदी जलन को तुम भिगो सको। मुमकिन है तो मुझको जंगली फूलों की तरह ओस से टपकने दो ताकि उसकी दबी हुई खुशबू से अपने पलकों की उनिंदी जलन को तुम भिगो सको। मुमकिन है तो हाँ तुम मुझसे बोलो, तुम मुझसे बोलो, हाँ तुम मुझसे बोलो जैसे कि मेरे दरवाजे की शर्माती चूलें सवाल करती हैं बार बार। हाँ तुम मुझसे बोलो जैसे मेरे दरवाजे की शर्माती चूलें सवाल करती हैं बार बार मेरे दिल के अनगिनत कमरों से। हाँ तुम मुझसे बोलो जैसे मेरे दरवाजे की शर्माती चूलें सवाल करती हैं बार बार मेरे दिल के अनगिनत कमरों से। हाँ तुम मुझसे प्रेम करो, हाँ तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मछलियाँ लहरों से करती हैं। हाँ तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मछलियाँ लहरों से करती हैं जिनमें वह फंसने नहीं आती। हाँ तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मछलियाँ लहरों से करती हैं जिनमें वह फंसने नहीं आती। जैसे हवाएं मेरे सीने से करती हैं जिसको वह गहराई तक दबा नहीं पाती। तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मैं तुमसे करता हूँ। हाँ तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मछलियाँ लहरों से करती हैं जिनमें वह फंसने नहीं आती। जैसे हवाएं मेरे सीने से करती हैं जिसको वह गहराई तक दबा नहीं पाती। तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मैं तुमसे करता हूँ। आईनो रोशनाई में घुल जाओ और आसमान में मुझे लिखो और मुझे पढ़ो। आईनो रोशनाई में घुल जाओ और आसमान में मुझे लिखो और मुझे पढ़ो। आईनो मुस्कराओ और मुझे मार डालो। आईनो मुस्कराओ और मुझे मार डालो। आईनो मैं तुम्हारी जिंदगी हूँ। आईनो मैं तुम्हारी जिंदगी हूँ। आईनो रोशनी में घुल जाओ और आसमान में मुझे लिखो और मुझे पढ़ो। आईनो मुस्कराओ और मुझे मार डालो। आईनो मैं तुम्हारी जिंदगी हूँ। एक फूल उषा की खिलखिलाहट पहनकर रात का गड़ता हुआ काला कंबल उतारता हुआ मुझसे लिपट गया। एक फूल उषा की खिलखिलाहट पहनकर रात का गड़ता हुआ काला कंबल उतारता हुआ मुझसे लिपट गया। उसमें कांटे नहीं थे, उसमें कांटे नहीं थे, सिर्फ एक बहुत काली बहुत लंबी जुल्फ थी जो जमीन तक साया किए हुई थी जहां मेरे पांव खो गए थे। उसमें कांटे नहीं थे, सिर्फ एक बहुत काली बहुत लंबी जुल्फ थी जो जमीन तक साया किए हुई थी जहां मेरे पांव खो गए थे। वह गुलमोतियों को चबाता हुआ, सितारों को अपनी कनखियों में घुलाता हुआ मुझ पर एक जिंदा इत्रपास बनकर बरस पड़ा। वह गुलमोतियों को चबाता हुआ, सितारों को अपनी कनखियों में घुलाता हुआ मुझ पर एक जिंदा इत्रपास बनकर बरस पड़ा। और तब मैंने देखा कि मैं सिर्फ एक सांस हूँ। और तब मैंने देखा कि मैं सिर्फ एक सांस हूँ जो उसकी बूंदों में बस गई है। और तब मैंने देखा कि मैं सिर्फ एक सांस हूँ जो उसकी बूंदों में बस गई है, जो तुम्हारे सीनों में फांस की तरह ख्वाब में अटकी होगी, बुरी तरह खटकती होगी।
और तब मैंने देखा कि मैं सिर्फ एक सांस हूं जो उसकी गूंदों में बस गई है, जो तुम्हारे सीनों में फांस की तरह ख्वाब में अटकती होगी, बुरी तरह खटकती होगी। मैं उसके पांवों पर कोई सिजदा ना बन सका, मैं उसके पांवों पर कोई सिजदा ना बन सका, क्योंकि मेरे झुकते ना झुकते उसके पांवों की दिशा मेरी आंखों को लेकर खो गई थी। मैं उसके पांवों पर कोई सिजदा ना बन सका, क्योंकि मेरे झुकते ना झुकते उसके पांवों की दिशा मेरी आंखों को लेकर खो गई थी। जब तुम मुझे मिले, जब तुम मुझे मिले, जब तुम मुझे मिले, एक खुला फटा हुआ लिफाफा तुम्हारे हाथ आया। जब तुम मुझे मिले, एक खुला फटा हुआ लिफाफा तुम्हारे हाथ आया। बहुत उसे उल्टा पलटा, उसमें कुछ ना था। तुमने उसे फेंक दिया, तभी जाकर मैं नीचे पड़ा हुआ तुम्हें मैं लगा। जब तुम मुझे मिले, एक खुला हुआ फटा लिफाफा तुम्हारे हाथ आया। बहुत उसे उल्टा पलटा, उसमें कुछ ना था। तुमने उसे फेंक दिया, तभी जाकर मैं नीचे पड़ा हुआ तुम्हें मैं लगा। तुम उसे उठाने के लिए झुके भी, पर फिर कुछ सोचकर मुझे वहीं छोड़ दिया। मैं तुमसे यूं ही मिल लिया था। मेरी याददाश्त को तुमने गुनाहगार बनाया और उसका सूद बढ़ाकर मुझसे वसूल किया। और तब मैंने कहा, अगले जन्म में मैं इस तरह मुस्कराया जैसे शाम के पानी में डूबते पहाड़ गमगीन मुस्कुराते हैं। मेरी कविता की तुमने खूब दाद दी, मेरी कविता की तुमने खूब दाद दी। मैंने समझा तुम अपनी ही बातें सुना रहे हो। तुमने मेरी कविता की खूब दाद दी, मेरी कविता की तुमने खूब दाद दी। मैंने समझा तुम अपनी ही बातें सुना रहे हो। तुमने मेरी कविता की खूब दाद दी। तुमने मुझे जिस रंग में लपेटा, तुमने मुझे जिस रंग में लपेटा, मैं लिपटता गया। और जब लपेट न खुले, तुमने मुझे जला दिया। तुमने मुझे जिस रंग में लपेटा, मैं लिपटता गया। और लपेट न खुले, तुमने मुझे जला दिया। मुझे जलते हुए को भी तुम देखते रहे, मुझे जलते हुए को भी तुम देखते रहे, और वह मुझे अच्छा लगता रहा। तुमने मुझे जिस रंग में लपेटा, मैं लिपटता गया। और जब लपेट ना खुले, तुमने मुझे जला दिया। मुझे जलते हुए को भी तुम देखते रहे, और वह मुझे अच्छा लगता रहा। एक खुशबू जो मेरी पलकों में इशारों की तरह बस गई है। एक खुशबू जो मेरी पलकों में इशारों की तरह बस गई है, जैसे तुम्हारे नाम की नन्ही सी स्पेलिंग हो। एक खुशबू जो मेरी पलकों में इशारों की तरह बस गई है, जैसे तुम्हारे नाम की नन्ही सी स्पेलिंग हो, छोटी सी प्यारी सी तिरछी स्पेलिंग। आह तुम्हारे दांतों से जो दूब के तिनके की नोक, तुम्हारे दांतों से जो दूब के तिनके की नोक उस पिकनिक में चिपकी रह गई थी। तुम्हारे दांतों से जो दूब के तिनके की नोक उस पिकनिक में चिपकी रह गई थी, आज तक मेरी नींद में गड़ती है। तुम्हारे दांतों से जो दूब के तिनके की नोक उस पिकनिक में चिपकी रह गई थी, आज तक मेरी नींद में गड़ती है। मगर अगर मुझे किसी से ईर्ष्या होती, तो मैं दूसरा जन्म बार बार हर घंटे लेता जाता। अगर मुझे किसी से ईर्ष्या होती, तो मैं दूसरा जन्म बार बार हर घंटे लेता जाता। पर मैं तो जैसे इसी शरीर से अमर हूं। अगर मुझे किसी से ईर्ष्या होती, तो मैं दूसरा जन्म बार बार हर घंटे लेता जाता। पर मैं तो जैसे इसी शरीर से अमर हूं। तुम्हारी बरकत
बहुत से तीर, बहुत सी नावें, बहुत से पर, बहुत से तीर, बहुत सी नावें, बहुत से पर इधर उड़ते हुए आए, घूमते हुए गुजर गए, मुझको लिए सब के सब। तुमने समझा कि उनमें तुम थे, नहीं नहीं नहीं, उसमें कोई ना था, सिर्फ बीती हुई अनहोनी और होनी की उदास रंगीनियां थी। बहुत से तीर, बहुत सी नावें, बहुत से पर इधर उड़ते हुए आए, घूमते हुए गुजर गए, मुझको लिए सब के सब। बहुत से तीर, बहुत सी नावें, बहुत से पर इधर उड़ते हुए आए, घूमते हुए गुजर गए, मुझको लिए सब के सब। तुमने समझा कि उनमें तुम थे, तुमने समझा कि उनमें तुम थे, नहीं नहीं नहीं, उसमें कोई न था, सिर्फ बीती हुई अनहोनी और होनी की उदास रंगीनियां थीं। फकत सिर्फ बीती हुई अनहोनी और होनी की उदास रंगीनियां थीं फकत। तो अभी के लिए इतना ही, फिर कल मिलते हैं एक और शानदार कविता के साथ। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय जगत।